चार पंक्तियां मैं पढ़ूंगी जो कि मैं आपके हमारे हम सभी के जीवन में जो एक भागदौड़ चल रही है वहां से लेकर आई हूँ। क्या है, कैसे है, सुनिएगा। खुद से खुद की होती रहती उन अनबन के मारे हम। पंक्तियां पसंद आए तो एक बार बाहर जरूर बोलिए। क्या कहने कि खुद से खुद की होती रहती उन अनबन के मारे हम। अपने मन के कितने ही मन अपने मन से हारे हम। कितने नाते कितने रिश्ते कितने ही संबंध मगर कितने नाते कितने रिश्ते कितने ही संबंध मगर खैर अंत में अपने हिस्से आए बस बेचारे हम।